you'll find some peace of mind in this lifetime. Something big is happening in the BGMI competitive scene. Rumors are circulating regarding the newest Strike Force 36 Esports. Is this the new beginning for Strike Force 36? Strike Force 36 Esports. दान की बाप के सामने डर न ले तो सर पे चढ़ेगा पड़ेगा सर पे चढ़ेगा पड़ेगा कैसे बर्फ पे चलेगा गलेगा बर्फ को पहनेगा घटेंगे तेरे ये पैसे लेना जमीन फिर लेना तो नींद रियली व्हाट आई मीन की लेना तो सोना बनाना घर नवा फर्नीचर जो दिल्ली की कोठी वो मुंबई में कोना रियल एस्टेट जो जेब में छेद करे वही अगली पीढ़ी को भेंट करे ताकि फसलें कटेगी शेद करी फिर वो स्टॉक्स या बॉन्ड्स डिबेट करे ऐसे मिले तो इन्वेस्टेड बेटा तू ही तेरा बेस्ट रिस्क दादू की घड़ी जो लेफ्ट रिस्ट दुनिया दिखाऊंगा एटलस लड़के जो बोले साले किए ये सपने बोल बारे में है जिए बस अभी तक बिकना सीखना पड़ेगा अर्पण कर दिए ये सारे जो दर्जन भर दिए क्यों लगता हर दम कर दिए मैं उन्हीं में से एक देख देख चला चल ये सड़क की क्या सनातन जब छापेंगे माल धनादन तब बदलेगी चाल बड़ा बन चला चल ये सड़क की क्या सनातन जब छापेंगे माल धनादन तब बदलेगी चाल बड़ा बन मेरी माँ ने बोला कि बेटा ये दुनिया जुल्मी है ये लोगों में चुल भी है वो करेंगे उंगली कुंडली खुलेंगे ठुल्ले भी सोलेंगे खुले की दौड़ में भागेगा ऑफिस ऑफिस ये कलाकारी तेरी शो पीस मदारी ले बंदर की टोपी